ऑन करके रखा है। स्विच हो गया है शायद, में शायद चेक नहीं किया। दिख रहा है ना? हाँ दिख रहा है धीरे धीरे। ये पानी लग किधर गया? कौन लेता हूं मुझे? कौन पानी लगी? ओ आया था एक। उसको फोन को स्टार्ट मार के रेडी करके रख दो, आएगा तो दे दोगे। ये रुको ना कि पीछे लेके आना। पीछे है मेरा है ना, मेरा है पीछे मेरा भी एक चल चलेगा पूरा ये। इनको तो इधर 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 चलना ना, क्रिकेट का ध्यान दो। साला 1 घंटा में हम लोग का काम हो रहा है। ऐसा 10 वो काम आ जाएगा तो दिन भर लग जाएगा। हो गया अभी इसको रुको। ये में दिखना चाहिए था कर रहा है वो। खाली लगाएगा, बज रहा है कि नहीं वो नहीं दिखेगा। चालू करो मोबाइल में, मोबाइल में कनेक्ट करो, इसको ऑन करो पहले। ऑन हो रहा है, कनेक्ट हो रहा है, कनेक्ट हुआ है, कनेक्ट हो गया। ये साउंड वाला करना पड़ेगा, ज़्यादा साउंड वाला इसमें दोनों में आया ना साउंड करके। बजाओ। चार्जर आ रहा है उसमें, टच हो गया। टच हो गया। टच हो गया, एक मिनट देखते हैं। एक में तो सही आ रहा है ना? ये टच हो गया उसमें, ये टच हो गया। बजाओ, वीडियो में सुनाएगा। इसी में नहीं हुआ, तो फिर से खोल के देखना ये सब।